आखिर भारतीय जनता पार्टी ने एक बहुत बड़ी सफलता जम्मू कश्मीर में ले ली है। वो इस प्रकार ली है कि कांग्रेस के फायर ब्रांड नेता जिन्हें जम्मू में सबसे अधिक माना जाता है, श्याम लाल शर्मा, उन्हें कांग्रेस को उन्होंने अलविदा करके भारतीय जनता पार्टी को अपनाया। पहले से ही पूरी तरीके से हिंदुत्व को मानने वाले श्याम लाल शर्मा ने आज जम्मू प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में अपने आप को भाजपा को समर्थित किया। खबर यह भी है कि कईयों को उनके भारतीय जनता पार्टी में आने से तकलीफ है, और तकलीफ शायद उन लोगों को है जो लंबे समय से बीजेपी में है मगर वो कारगुजारी नहीं कर सके जिसकी केंद्र भारतीय जनता पार्टी को आवश्यकता थी। इन नए नेताओं पर उन्हें विश्वास ज़्यादा है, मगर अगर उनकी भी बात माने तो वो कहीं गलत नहीं है कि लंबे समय से पार्टी की सेवा वो कर रहे हैं, मेवा कोई खा रहा है, ऐसे में पार्टी में असंतोष भी है। मगर जिस तरीके से श्री श्याम लाल शर्मा के आने से भारतीय जनता पार्टी का आधार बढ़ा है, निश्चित बात है कि जम्मू डिवीज़न की दोनों सीटों पर उनका जमकर चुनाव प्रचार होगा, जब पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के हित में जाएगा, और जो भी भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं उनको बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। नमस्कार।